बच्चों, let's read the question. The question says, will increasing atmospheric levels of carbon dioxide make you sneeze as well as itch? Scientists studying the effects of rising carbon dioxide levels have looked at ragweed, whose pollen is a primary allergen for fall hay fever. They grew ragweed in 3 levels of carbon dioxide: a pre-industrial concentration of 280 parts per million, a year 2000 level of 370 parts per million, and a projected level of 600 parts per million. They found that pollen production increased by 131% and 320% in the plants exposed to the recent and the projected carbon dioxide levels respectively. What was the hypothesis of this experiment? Do results support the hypothesis? Given what you know about the climatic change, what other variables would you like to test and what other measurements would you like to take? तो क्वेश्चन में हमें बोला है कि कुछ साइंटिस्ट स्टडी कर रहे हैं द इफेक्ट ऑफ राइजिंग कार्बन डाइऑक्साइड लेवल्स ऑन रैगवीड. और रैगवीड क्या है? रैगवीड एक ऐसा प्लांट है जिसके पोलन ग्रेन्स एलर्जीज को कॉज करते हैं फॉर हे फीवर. अब साइंटिस्ट ने क्या किया? रैगवीड को ग्रो किया इन 3 लेवल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन. पहला रीजन जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्सेंट्रेशन है 280 पार्ट्स पर मिलियन. सेकेंड रीजन इज द recent which is 370 parts per million, and third region is the projected level जहाँ पर 600 parts per million कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है. कुछ टाइम बाद साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया कि पोलन की प्रोडक्शन बढ़ गई है बाय 131% इन recent लेवल एंड 320% इन प्रोजेक्टेड लेवल. हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि इस एक्सपेरिमेंट के लिए क्या हाइपोथेसिस यूज की गई थी और क्या जो हमारे पास रिजल्ट्स आए हैं वो हाइपोथेसिस को सपोर्ट करते हैं, एंड इस हाइपोथेसिस से रिलेटेड हम बाकी और क्या ऐसे वेरिएबल्स और मेजरमेंट्स हैं जो हम टेस्ट कर सकते हैं. तो इन दिस क्वेश्चन हमारा की कॉन्सेप्ट क्या है? The key concept for this question is raw material for photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस एक ऐसी प्रोसेस है जिससे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की सिंथेसिस होती है. ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर synthesized from inorganic raw materials. अब रॉ मटेरियल्स कौन कौन से यूज होते हैं फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में? द रॉ मटेरियल्स हियर आर कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर क्या है? हमारे रॉ मटेरियल्स है जिनसे हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड सिंथेसाइज होता है विच इज ग्लूकोज. अब रॉ मटेरियल की अगर कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगी तो उससे हमारा रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस भी इंक्रीज हो सकता है. सो हम क्या कह सकते हैं कि इस एक्सपेरिमेंट में हमारी हाइपोथेसिस क्या यूज हुई? हाइपोथेसिस ये है हमारी कि कार्बन डाइऑक्साइड एक्ट करता है एज raw material for photosynthesis. अब जैसे कि हम देख रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड फोटोसिंथेसिस का रॉ मटेरियल की तरह एक्ट करता है, तो जैसे जैसे अब कार्बन डाइऑक्साइड का रेट इंक्रीज होगा वैसे वैसे क्या होगा? हमारा जो रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस है वो भी इंक्रीज होगा और इवेंचुअली जो हमारी रैगवीड की प्रोडक्शन और ग्रोथ है वो भी इंक्रीज होगी. रैगवीड प्रोडक्शन एंड ग्रोथ इंक्रीजेस. अब रैगवीड की प्रोडक्शन और ग्रोथ इंक्रीज हो रही है यानी कि जो उससे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस होते हैं वो भी इंक्रीज हो रहे हैं. सो हम क्या कंक्लूड कर रहे हैं कि जो अमाउंट ऑफ पोलन ग्रेन प्रोड्यूस्ड है, अमाउंट ऑफ पोलन ग्रेन प्रोड्यूस्ड, ये डायरेक्टली वेरी कर रहा है विद द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. वेरी डायरेक्टली
with carbon dioxide concentration. अब हमारे पास रिजल्ट्स क्या आए थे कि जो हमारी पोलन की प्रोडक्शन है वो 131% एंड 320% से इंक्रीज हो गई थी इन द रीसेंट एंड द प्रोजेक्टेड एरिया लेवल्स. तो हम क्या बोल सकते हैं कि जो हमारी हाइपोथेसिस थी उसके रिजल्ट्स करेक्ट आए थे. सो वी कैन से रिजल्ट्स सपोर्ट द हाइपोथेसिस. और कुछ ऐसे और वेरिएबल्स और मेजरमेंट्स जो हम टेस्ट कर सकते हैं वो क्या होंगे इस केस में? अदर वेरिएबल्स एंड मेजरमेंट्स क्या क्या हो सकते हैं? फर्स्ट वेरिएबल जो हम टेस्ट कर सकते हैं वो क्या होगा कि क्या पोलन ग्रेन की प्रोडक्शन सीजन्स के साथ वेरी कर रही है. वेरिएशन इन amount of pollen grain in different seasons. और सेकंड ऐसा वेरिएबल जो हम टेस्ट कर सकते हैं वो क्या होगा? सेकंड वेरिएबल विल बी कि क्या कार्बन डाइऑक्साइड की कॉन्सेंट्रेशन से पोलन का जो एलर्जन इफेक्ट है उस पर कोई असर पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है. तो हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं? allergen potential affected by carbon dioxide concentration. तो हमें हमारे क्वेश्चन का आंसर मिल गया. आई होप यू अंडरस्टूड इट वेल. ऑल द बेस्ट. थैंक यू.